फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं सस्ती दुकान वाला यूट्यूब चैनल। आज मुझे एक ऑर्डर रिसीव हुआ था, तो ये उसकी पैकिंग की वीडियो है। ये कार्ड है, इसको कहते हैं NGFF2 SATA अडाप्टर। और ये कार्ड 100% वर्किंग कार्ड है और ब्रांड न्यू कार्ड है। ये NGFF पे इसको मैंने सेट कर दी है। इसके अंदर 2 SSD ड्राइव्स लग सकती हैं, एक NGFF और एक M SATA। तो इसके अंदर ये इसके स्क्रूज़ हैं और ये स्क्रू ड्राइवर है। बहुत काम की चीज़ है ये। जो लैपटॉप के अंदर NGFF ड्राइव लगाना चाहें तो ये कार्ड आप लगा के इवन आप डेस्कटॉप कंप्यूटर में भी लगा सकते हैं, लेकिन रिकमेंडेड ये उस लैपटॉप के लिए। तो ये मटेरियल्स देख लेते हैं क्या है। ये हमारे पास फ्लायर है, इस फ्लायर में पैक करेंगे। ये इसकी पॉकेट है फ्लायर की। ये इसका कैरियर मैनिफेस्ट मैंने निकाला है। ये इसकी इनवॉइस है और ये मैंने इलेक्ट्रॉनिक स्टैम्प बनाई है, ये देखिएगा। अब फ्रेंड्स, पैकिंग इसकी सिंपल है। इसको ये हमारे पास एक अच्छी क्वालिटी का एयर वाला रैप है, इस पर हम इसको डाल देते हैं। टेप का इस्तेमाल कोशिश करेंगे कम से कम हो। उसके बाद इसके अंदर कुछ ये हमारे पास कोरोगेटेड पेपर है, इसके पीसीज हैं हमारे पास। तो इनको यूटिलाइज करेंगे। हमारे पास बबल रैप है। बेसिकली इसको कोशिश हम यही करेंगे कि ये डैमेज ना हो। कोशिश हमारी यही होगी कि पैकिंग इस तरह हो कि ये डैमेज ना हो। रैप है, श्रिंक रैप में इसको पैक कर लेते हैं। हमने थोड़ा सा यूज़ किया है। उसके बाद फिर ये इनवॉइस आ गई। ये दोस्तों शिपिंग लेबल आ गया। ये मैंने एक पेज पे 4 निकाले हैं, तो आप इसका साइज़ देख लें। ये हमारी प्रोडक्ट
ये हमारा फाइनल ठीक है फ्रेंड्स, ये पैकेज आप देख लें, आपके सामने पैकेज रेडी है। ये हमारी आज की वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह एक नई वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।